और मैं यहीं से दूसरा ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। नींद आ रही थी बहुत, लेकिन मैंने कहा नहीं उठ जाऊँ, और ऐसे बैठी रहूँगी तो नींद आएगी बहुत ज़्यादा, तो मैं उठ गई। और फिर मैंने थोड़े से बर्तन वॉश किए। डन। पानी वानी भी हमने भर के रख दिया है, क्योंकि आजकल थोड़ी प्रॉब्लम हो गई है। तो यहाँ पर मैंने कोको के लिए पानी वानी भर के रखा, शैम्पू निकाल के रखा कि मैं इसको नहला के फिर मैं कुछ करती हूँ आगे। तो वो भाग रही थी, मेरे हाथ में ही नहीं आ रही थी, उसको बिल्कुल भी नहीं नहाना, और वो ऐसे वो काट रही थी ना कि नहीं नहलाओ मुझे। कोको इधर बाहर निकलो, जल्दी बेटा बाहर निकलो। आ जाओ, मम्मा नहला रही थी ना आपको, क्या हो गया है? आ जाओ बाहर, आ जाओ, आ जाओ मेरा बच्चा। ये नहीं आएगी, इसको नहाना नहीं, इसको आंखें साफ़ नहीं करवानी, पता नहीं इसको ज़िंदगी में क्या करना है। आपको हमारे घर में हैंड फ्रीज बहुत नज़र आएंगी, और क्योंकि जिसका भी मोबाइल होता है उसकी हैंड फ्री होती है, चाहे वो ख़राब हो जाए सही हो जाए, हैंड फ्री सबको चाहिए होती है अलग अलग। और दूसरों की हैंड फ्री पे कब्ज़ा करना वो भी है, मतलब हम ये करते रहते हैं भाई, हमारे घर में सिर्फ हम ये करते हैं, बाहर तो अब नहीं, अपने घर वालों से तो चलता है। तो बस फिर ये है कि ये भी एक हैंड फ्री, ये न्यू आई है भाई, न्यू मोबाइल लिया था तो वो अनबॉक्सिंग मैंने आपको नहीं दिखाई वीडियो। तो बस ये उसकी हैंड फ्री है, न्यू चमक रही है ना। तो और भी हैं जो मैं मोबाइल यूज़ कर रही हूँ, इसकी हैंड फ्री, दूसरों की हैंड फ्री। अभी तो मेरे सामने बस यही पड़ी हुई थी। तो जहाँ बैठो वहाँ हैंड फ्री ज़रूर मिलेगी। और हाँ, दूसरी बात, मैं आपसे इसलिए इस तरीके से बात नहीं करती कि आपको लग रहा होगा ना पीछे कितना शोर हो रहा है। मतलब मैं जब भी बात करती हूँ गाड़ियों की आवाज़, शोर शराबा, मतलब मैं इसलिए डबिंग करनी पड़ती है मुझे। मैंने पहले भी आपको ब्लॉग में बताया था, यहाँ से ना बहुत आवाज़ आती है, तो इसलिए मुझे डबिंग करनी पड़ती है। एक सीक्रेट बताती हूँ, ये जो मैगी है ना, ये वाली, ये हमने ली थी, ठीक है। तो फिर ना ये एक इसमें से ना गलती से मुझसे शॉपर में चली गई थी, तो फिर मुझे लगा ये इतनी है। तो मेरी कज़न, हम काउंट कर रहे थे कि कहाँ गई, क्या पता खा ली हो हमने या कुछ ना कुछ। तो हमें हिसाब हमारा गलत आ रहा था ना कि पता नहीं कहाँ गई ना। तो आज जब मैंने इस साइड की ना थोड़ी सफाई की ना, मतलब थोड़े से समेटा, तो मुझे पता चला ये मुझी से ही शॉपर में चली गई थी। अब वो आएगी ना तो उसे मैं सरप्राइज़ दूँगी। ये भी तो एक सरप्राइज़ है ना, छोटा सा। ये हमारी सीक्रेट जगह है, मतलब ये सीक्रेट जगह है, ये भी इधर, ये हमारा ख़जाना है। लेकिन ये सिर्फ मैं आपको बता रही हूँ, किसी को बताना मत। चलो आ जाओ। न्यू हैंड फ्री, एक और हैंड फ्री, जहाँ बैठोगे वहाँ हैंड फ्री मिलेगी। रख देते हैं। लाइट ऑफ हो जाएगी अभी। कपड़े मेरे डिसाइड हो चुके हैं, मैं ये पहनूँगी, ये पहनेंगे। हेलो पापा, ये मेरे पापा ने बनाई है। लव यू पापा, आई लव यू। चलो जी, मैं जा रही हूँ, अल्लाह हाफ़िज़। मम्मा जब आपको नहला रही थी तो क्यों नहीं नहाई थी? बस इतना जवाब दो मुझे, और कुछ नहीं सुनना। मैं इतना क्या होता है, तसल्ली से बैठो। मिजाज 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 आपकी वजह से मेरा नाखून टूटा है, पता है। मिजाज सही नहीं, मिजाज होता है, मिजाज होता है, मिजाज। चलो अब मुझसे बात मत करना, मैं नहाने जा रही हूँ। पाला कर दो, पहले पाला कर दो, पोलो कर दो ना, मेरी बच्ची है ये। बाय। मैंने सोचा पानी भर के रख देती हूँ, जब तक मैं शॉवर लेकर आती हूँ मेरा पानी भी ठंडा हो जाएगा तो मैं पी लूँगी। जिसकी भी है प्लीज़ ईट, खा लें जल्दी से। मैं अभी यहाँ पे लेटी भी हूँ और लाइट वाइट ऑफ करके। तो शॉवर मैंने ले लिया था और बहुत उस टाइम नींद आ रही थी, हिम्मत नहीं हो रही थी, लेकिन मैंने ले लिया ताकि नींद ना आए, लेकिन फिर भी नींद आ रही है। तो खैर अभी तो रात का ही टाइम है, अभी तो मैं सो सकती हूँ। तो 10 साढ़े 10 सो रहे हैं और बस मैं यहाँ लेटी हुई हूँ अंधेरा करके।
नेक्स्ट डे हो चुका है और यहाँ मेरी दोस्त की कॉल आई थी मुझे, तो मैं उससे बातें शातें कर रही थी। और यहाँ मुझे एक इम्पॉर्टेंट बात इंक्लूड करनी है कि जब मैं नेक्स्ट डे लिखती हूँ ना, तो मैं वो आपको समझाने के लिए लिखती हूँ कि दूसरा दिन हो चुका है, तीसरा दिन हो चुका है, इस तरीके से। तो बस ये आप देख सकते हैं बारिश शुरू हो चुकी है। और आज तो धूप में बारिश हुई थी दोपहर में भी, अभी तो खैर शाम हो रही है, लेकिन धूप भी है काफ़ी बादलों में। कहते हैं जब धूप में बारिश हो तो उस टाइम दुआ मांगनी चाहिए। आज ऐसे ना आसमान ऐसे उदास उदास सा लग रहा है, पता नहीं क्यों, मतलब खामोश सा, हल्की हल्की बारिश, लेकिन अच्छा हो रहा है, पर खामोश खामोश सा आसमान लग रहा है। ऐसे कभी लगता है ना उदास सा, हालांकि बारिश तो हो रही है, देख सकते हैं आप। बस यही सब। तो मुझे एक वो कौवा आया है मैं उस दिन पानी रखने के बाद आज छत पर आई हूँ, और मौसम आज कुछ ऐसा हो रहा है, कभी उदास, कभी तेज़ बारिश, कभी हल्की बारिश, बस यही चलता आ रहा है, लेकिन बहुत प्यारा हो रहा है कराची का मौसम। तो बस मैं अभी छत पर खड़ी नहीं हूँ, अब उसका वेट कर रही हूँ आए तो फिर मैं उधर जाऊँ और थोड़े अच्छे अच्छे शॉट्स वगैरह ले लूँ। तो बस अभी वेट कर रही हूँ मैं यहाँ खड़े होके, क्योंकि ऐसे मुझे ना जाते हुए शर्म आ रही है, मतलब कि अंकल खड़े हुए ना उधर, तो मैं कैसे जाऊँ, मैं अकेली हूँ इस वक्त यहाँ पे। तो मैंने कहा कि ऊपर आ जाओ, ताकि मैं अभी रोशनी है तो थोड़ा कर लूँ शूट, फिर अंधेरा हो जाएगा या तो जाहिर सी बात है। तो बस फिर ये है आज का दिन, दिखाती हूँ मैं आपको, ये एक सेकंड। कितना प्यारा मौसम हो रहा है, कितना प्यारा। सो नेक्स्ट डे हो चुका है और ये व्लॉग 2 दिन का है, तो इस तरीके से कट कट करके मैंने बनाया है। आज मैंने ये ब्रेड बनाई है, एक ब्रेड ये और एक ब्रेड ये, ऐसी कैसी लग रही है। तो अभी तो ख़राब हो गई है काफ़ी, लेकिन मैंने कितने 12 बजे बनाई थी, तो अभी तो दोपहर शाम होने वाली है। कल बारिश चली, फिर आज बारिश चली, बारिश ही बारिश हो रही है, और बस पूरी रात बारिश चली थी। और मेरे बाजू में इतना दर्द हो रहा है, इस वाले बाजू में ना, इधर बहुत, मतलब इधर बहुत पेन हो रहा है, बहुत ज़्यादा। ब्रोफिन सिरप पीती हूँ, वो पिया था, 2 घंटे के लिए उतरा, फिर वही दर्द शुरू हो गया। और बस पता नहीं क्यों हो जाता है ऐसे कभी कभी, और बहुत गंदा वाला होता है। तो अभी बहुत दर्द है, और अभी इतनी बारिश हुई थी कि मैं बता नहीं सकती, मतलब ऐसा लग रहा था कि बस, और एकदम से धूप निकल आई, एकदम से। ये है कुदरत के कुछ मौसम। शुक्र है कि पाकिस्तान में इतने मौसम हैं, वरना कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पे 12-12 महीने सिर्फ 2 या 1 मौसम चलता है, लेकिन पाकिस्तान में काफ़ी, मतलब सीज़न्स चेंज होते हैं। हाय, मेरा बाजू दर्द से टूट रहा है, बहुत पेन हो रहा है मुझे इस पूरे बाजू में। मालिश करवा दूँ, क्या करूँ। मैं यहाँ पे एक अपनी क्लिप शेयर करती हूँ, तो ये आप देख सकते हैं दूसरी, कि इसमें आवाज़ नहीं है, जबकि मैंने अच्छे से रिकॉर्ड किया था, लेकिन आवाज़ नहीं है। ये क्या प्रॉब्लम हुई है मुझे नहीं पता। काफ़ी ऐसे मेरे व्लॉग्स हैं जिनको मैं इतनी मेहनत से एडिट करती हूँ, लेकिन आवाज़ 1-2 क्लिप्स में चली जाती है। जबकि इसका देखें वॉल्यूम भी ये फुल है, ये फुल है, लेकिन फिर भी। और अब आगे करूँगी ना तो आवाज़ आ जाएगी दूसरी क्लिप्स में। तो क्या प्रॉब्लम है मुझे नहीं पता। एकदम मेहनत करो, आवाज़ डालो उसमें, और फिर वो भी चली जाए तो दुख होता है बहुत ज़्यादा। तो आप सुन सकते हैं आवाज़ नहीं है। तो रात हो गई थी और मुझे नींद आज बिल्कुल नहीं आ रही थी, और उस दिन मुझे कितनी आ रही थी, मैं बार बार व्लॉग में कह रही थी। तो ये प्यारा सा मून दिखा तो मैंने इसकी वीडियो बना ली। और अब मैं आपसे मिलती हूँ एक नए व्लॉग के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।